हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त गौरव घर का वैद में आपका स्वागत करता हूं। आज मैं आपको बताऊंगा कि हिचकी आने पर क्या करना चाहिए। अगर आपको हिचकी आती हैं तो आप सौंठ लीजिए, सौंठ को पानी में घिसकर सूंघ लीजिए। उससे क्या है, आपकी हिचकी जो है बंद हो जाएगी। अगर इससे आराम नहीं मिलता है तो फिर दूसरा उपाय है कि अदरक की एक गांठ लीजिए, उसके छोटे छोटे टुकड़े कर लीजिए और फिर उसे चूस लें। मतलब छोटे टुकड़े हो उसके बाद उसे चूस लें। उससे भी आपके हिचकी में आराम मिल सकता है। ठीक है दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।